अस्सलामु अलैकुम प्यारे बच्चों। टुडे वी आर गोइंग टू लर्न शॉर्ट साउंड ऑफ वॉवेल ए इन म्यारी तालीम। प्यारे बच्चों, म्यारी तालीम में आज हम वॉवेल की शॉर्ट साउंड पढ़ने जा रहे हैं। आज हम एएम फैमिली के वर्ड्स देखेंगे जिन्हें सीवीसी वर्ड्स भी कहते हैं। कॉन्सोनेंट वॉवेल कॉन्सोनेंट वर्ड्स। आर यू रेडी? Yes. Repeat after me. A, M, M, J, M, jam, J, M, jam. R, A, M, ram, R, A, M, ram. D, A, M, dam, D, A, M, dam. Y, A, M, yam, Y, A, M, yam. H, A, M, ham, H, A, M, ham. S, A, M, sam, S, A, M, sam. K, A, M, cam, K, A, M, cam. वेरी गुड बच्चों, हमने शॉर्ट साउंड ऑफ वॉवेल ए पढ़ा जिसमें हमने एएम फैमिली के वर्ड्स देखे। इसके अलावा हमने हमारे चैनल पर एडी फैमिली वर्ड्स, एजी फैमिली वर्ड्स, एटी फैमिली वर्ड्स भी डाला है। आप उन वीडियोस को भी देख लीजिए अगर आपने नहीं देखा है तो, और इन वर्ड्स की आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।